ये तीन चीजें तुम्हारी बिल्ली को भी हर्ट कर सकती है। आखिरी वाली तो सबसे दर्दनाक है। नंबर 1 है सजा देना या फिर डराना। कई लोग सोचते हैं कि अगर बिल्लियां शरारत करती है, जैसे कोई चीज गिरा दे या फिर कहीं पर भी चढ़ जाए, उससे डराने या सजा देने से वो सीख जाएगी। असल में तो उन्हें कुछ समझ नहीं आता तुम क्यों डरा रहे हो, और सजा देने से सिर्फ दर्द महसूस करती है। नंबर 2, रात के वक्त बिल्लियों को कमरे से बाहर कर देना। देखो कुछ बिल्लियां होती है वो अपनी जगह पर जाकर सो जाती है, लेकिन कुछ बिल्लियां ऐसे भी होती है वो तुम्हारे साथ ही रहना चाहती है और तुम्हारे साथ ही सोना चाहती है। ये कोई उसकी आदत नहीं है, बल्कि ये एक प्यार की निशानी है। और अगर तुम उसे बाहर करके दरवाजा लगा देते तो वो बिल्ली वही दरवाजे के पास ही तुम्हारे इंतजार में सो जाएगी। आखिरी और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि जब बिल्ली को पहली दफा घर लेकर आती है तो उन्हें सब प्यार करती